ये हमारा इको 5 प्रोडक्ट है जो अभी हमने जो है इस वीडियो के थ्रू हम जो है अभी लॉन्च कर रहे हैं। इको 5 को कैसे हम यूटिलाइज कर सकते हैं वो आपको दिखाने जा रहे हैं। सो ये एक बेसिक छोटा हार्ट जैसा है, मतलब जो कनेक्टेड होगा, और इसमें 2 एंटेना है और इसमें एक जो है सिम स्लॉट है जहां पर आप सिम डालेंगे तो ये एक्टिवेट मोड पे आएगा। यहाँ पर आपका जीएसएम नेटवर्क दिखा रहा है, इसका सिम का स्ट्रेंथ क्या है वो भी दिखाएगा और जो पावर है वो भी दिखाएगा कि इसमें पावर है कि नहीं। सो ये आप जो है डायरेक्टली प्लग ऑन करके भी चला सकते हैं। अगर जहां पर जो है आपका कहीं जगह पे बहुत जगह पे नहीं रहते हैं हम लोग, ऑफिस से 2 महीना 3 महीना भी नहीं रहते, तो आप 24/7 डेज जो है इसको डायरेक्टली प्लग ऑन करके भी रख सकते हैं। और दूसरा है कि अगर बिजली चला भी गया तो भी ये एक दिन का पूरा फुल सपोर्ट देता है। सो इसको जो है हम एक जगह पे ऐसा करके रखते हैं जहां पर कहीं पर भी हम कहीं पर भी वॉल पे भी इसको फिटिंग कर सकते हैं, कहीं पर भी। अभी आपका ऑफिस या घर जो भी है उसको अगर सिक्योर करना है तो उसके लिए अलग अलग हमारा सेंसर्स आते हैं। ये सारा सेंसर्स जो आते हैं इसको हम कैसे अटैच करेंगे और वो कैसे काम करता है वो आपको दिखाएंगे। अभी फॉर एग्जांपल जैसे क्या है कि एक डोर है, सो यहाँ पर डोर पे हम कैसे इसको यूज कर सकते हैं वो आपको डायरेक्टली डेमो दिखा रहे हैं। अभी ये सिस्टम को हमें एक्टिवेट करना है और इस रिमोट के साथ करेंगे, हम मोबाइल से भी कर सकते हैं। तो हम इसको एक्टिवेट करने के लिए ये स्विच दबाएं, ये डबल बीप आया, दैट मींस ये सिस्टम एक्टिवेट हो गया। अभी हम बेफिक्र जो है यहाँ से बाहर जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, सारा सिस्टम एक्टिवेट हो गया है। सो अभी हमने सिस्टम को एक्टिवेट कर दिया है। अभी देखते हैं कि हम तो बाहर में निश्चित होकर चले गए हैं। सो अगर कोई चोर या कोई भी अननोन पर्सन अगर एंट्री करता है तो क्या पोजीशन होता है वो हम दिखते हैं। तो ये दरवाजा जैसे ही हम खोलना चालू करेंगे वैसे ही आपका सायरन बजना चालू हो गया। सो और पैरेलली जो है यहाँ से आपका जो है पास मैसेज भी आ जाएगा और आपके पास फोन कॉल भी आ जाएगा। तो अभी जो है ये कॉल आएगा आपके पास एसएमएस भी आ गया कि सिस्टम जो है आपका कोई एक्टिवेट किया है, अलार्म एक्टिवेट किया है जोन 3 से, मतलब दरवाजा जो हमने सेंसर लगाया था वो जोन 3 में लगाया था। अभी आपके पास कॉल भी आ गया। हम मोबाइल से कैसे इसको बंद कर सकते हैं वो भी आपको दिखाते हैं। बाई प्रेसिंग 1 जो है हम दुनिया के कहीं भी कोने में रहे, सो बाई प्रेसिंग 1 हम इस सिस्टम को जो है ऑफ कर सकते हैं। अभी जो है हम हमारा जो पीआईआर मोशन सेंसर है वो कैसे काम करता है वो दिखाते हैं। पीआईआर मोशन सेंसर बेसिकली क्या होता है, हम कहीं पर भी लगा दे, जैसे हमने इसमें इंस्टॉल किया है, सो कहीं से भी जो है चोर या कोई भी अननोन पर्सन जो अगर घुसना चाहता है तो कैसे वो काम करता है वो दिखाते हैं आपको। सो अगर कोई पर्सन उसके बगल से जाएगा, मतलब थ्रू जाएगा, तो क्या होगा, ऑटोमेटिकली जो है ये डिटेक्ट करेगा और सेम पैरेलली आपके पास फोन कॉल आएगा और ये एसएमएस भी आएगा, फोन कॉल भी आएगा। जैसे पहले आया था वैसे ही जो है आपके पास फोन कॉल आएगा। तो इस बार जो है हम इससे, ये देखिए यहाँ पर फोन कॉल भी आ गया। सो हम इसको जो है डीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो प्रेस 1 के थ्रू डीएक्टिवेट कर सकते हैं।